हेलो एवरीवन, दिस इज़ मी साबिया हियर। मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और रीडिंग जो कि होगी फॉर हूएवर नीड्स है। टॉपिक रीडिंग का रहेगा उन लोगों के लिए जो जानना चाहते हैं कि आपका लाइफ पार्टनर कैसा होगा, कौन होगा, क्या नेचर होगा, क्या फीचर्स हो सकते हैं उस इंसान के, वो सब जानेंगे हम इस रीडिंग में। साथ में हम चार्म्स ऐड करेंगे। सो स्टे ट्यून। और रीडिंग शुरू करने से पहले रिमाइंड करवा दूँ कि ये एक जनरल रीड है, सबके साथ मैच कर भी सकती है और नहीं भी। सो जो बातें जो मैसेजेस मैच करते हैं आप उन मैसेजेस को पिक करो और बाकी सबको छोड़ दो। अगर आप पर्सनल रीडिंग्स चाहते हो, पेपाल से इजी पैसे से पेमेंट कर सकते हो। सिर्फ तभी रीच आउट करो ताकि आपका भी टाइम वेस्ट नहीं हो और मेरा भी। सो लेट्स डाइव इनटू द रीड एंड लेट्स फाइंड आउट कि क्या नेचर, क्या फीचर हो सकता है आपके पर्सन का। सो लेट्स बिगिन। लेट्स सी कौन होगा वो आपका पर्सन जिससे आपकी शादी होगी, जो इसके साथ आपका रिलेशनशिप फॉरएवर चलने वाला है। लेट्स सी कौन है वो पर्सन, क्या नेचर है, क्या फीचर्स हैं उस इंसान के। लेट्स फाइंड इट आउट। Let's begin. आपका ये जो पर्सन होगा हो सकता है कि बहुत ज़्यादा परफेक्ट होगा इन टर्म्स ऑफ मैनेजिंग थिंग्स। जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि एक काम भी बड़ी मुश्किल से करते हैं। ये पर्सन मल्टीटास्कर टाइप का पर्सन होगा और ये हो सकता है कि मल्टीपल थिंग्स कर रहा हो। वे ऑफ अर्निंग इसकी मल्टीपल हो सकते हैं, वो भी चांसेस हैं। एक और चीज़ मुझे जो यहाँ पे बहुत लग रही है, बस बहुत ही टैलेंटेड होगा। क्या कहते हैं उसको, ये व्हाट्स द वर्ड, एक होता है ना कि आप एक एक वो लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं। समबडी हु डूज अ लॉट, लाइक टू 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 गेट सक्सेस। ठीक है, एक वो लोग होते हैं जो बहुत ही शार्प माइंडेड होते हैं। वो अपने समबडी हु वर्क स्मार्ट, उस तरह का पर्सन मुझे लग रहा है। ये वैसा पर्सन नहीं होगा जो बहुत ही धक्के खाकर आप सक्सेस लेते हो। ये पर्सन बहुत ही शार्प माइंडेड होगा और बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेटिव मूव्स रखता होगा अपनी ज़िंदगी में व्हेन इट कम्स टू फाइनेंसेस। नॉट लव लाइफ की बात नहीं कर रही यहाँ पर। ये दैट्स हाउ दिस पर्सन इज गोना बी समबडी हु इज गोना बी लाइक वेरी क्या कहते हैं उसको, बहुत ही शार्प और बहुत ही प्रैक्टिकल काइंड ऑफ अ पर्सन होगा। बहुत ज़्यादा somebody who learns quick as well। जैसे जैसे वो लोग जो दूसरों के एक्सपीरियंस से लर्न करके अपना फ़ायदा उठा जाते हैं, उस तरह का पर्सन होगा कि इस पर्सन को दे डोंट हैव टू हिट द लोएस्ट लो ऑफ देयर लाइफ टू गेट आउट ऑफ सम गेट समथिंग आउट ऑफ इट। ये पर्सन बहुत अक्लमंद समझदार किस्म का पर्सन होगा। सो अगर आप किसी ऐसे पर्सन से डील कर रहे हो जो कि ऐसा नहीं है, तो देन इट्स नॉट द पर्सन फॉर यू। क्योंकि आपकी शादी किसी ऐसे पर्सन से होगी जो बहुत ही इंटेलिजेंट होगा, बहुत ही समझदार होगा, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल भी होगा, बट एट द सेम टाइम उसको पता होगा कि चीज़ों का देर इज़ एन ईजी वे आउट ऑफ थिंग्स एज वेल। सो बहुत ज़्यादा उस तरह का पर्सन होगा और बहुत फन लविंग होगा। सो अगर आप किसी ऐसे पर्सन के साथ हो राइट नाउ जो कि बहुत फन लविंग नहीं है और हमेशा आपकी लाइफ में खुद तो नेगेटिव है भी, आपकी लाइफ भी नेगेटिव करता है, तो दैट्स नॉट द पर्सन। क्योंकि आपका पर्सन बहुत ज़्यादा फन लविंग होगा। वो हर चीज़ के अंदर फन ढूंढेगा। उसको लाइट हार्टेड वे में चलने की आदत होगी अपनी ज़िंदगी में। लेट्स सी मोर कार्ड्स हियर। मुझे लगता है कि आपका पर्सन जो है वो ये पर्सन कभी भी ऐसा नहीं एक सेकेंड, लेट मी टेक वन मोर कार्ड विद दैट। ये पर्सन बहुत ज़्यादा सेल्फ डिसिप्लिन होगा, बहुत ज़्यादा सेल्फ डिसिप्लिन होगा और ये बहुत ज़्यादा स्पॉटलाइट में होगा। फेमस हो सकता है, रिच हो सकता है, सक्सेसफुल हो सकता है इन वट एवर दे डू फॉर लिविंग। तो इस तरह का पर्सन है जो कि अप्रिशिएटेड है, बहुत ज़्यादा चेरिश्ड है। अपनी ज़िंदगी में वो कुछ भी करते हैं, बहुत ज़्यादा लोग इनको पसंद करते हैं। मुझे लगता है कि इस इंसान ने अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा डील ज़रूर किया है इन द पास्ट जिससे ये हील करके बहुत अच्छा इंसान बन चुका है। सो इट कुड हैव बीन कि वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट किस्म का इंसान हो इन द वेरी बिगिनिंग ऑफ देयर लाइफ। हो सकता है कि चाइल्डहुड ट्रॉमा हो सकता है कि कोई ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अर्ली एज में इनकी ज़िंदगी में आ गई हो जहाँ पर दे हैड टू टेक केयर ऑफ द फैमिली और उसकी वजह से दे मैच्योर्ड अप क्विकर। बट एट द सेम टाइम उस चीज़ को इन्होंने अपने लिए नेगेटिव नहीं होने दिया। सो कुछ उस तरह का इंसान है जो कि उस सब में से, उस ट्रॉमा से बहुत ही पॉजिटिवली हील करके निकला है। सो उस तरह का पर्सन ये होगा और मुझे लगता है कि ये पर्सन वरीज को, लाइफ को बहुत लाइट लेता है। दिस पर्सन हैज़ अ वेरी लाइटर अप्रोच टूवर्ड्स लाइफ। तो इस तरह का पर्सन है ये आपका। ये पर्सन जो है
बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, फॉर श्योर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, और बहुत ज़्यादा कंपैशनेट भी है, पैशनेट भी है अपनी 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 लाइफ को लेकर, चीज़ों को लेकर। मेक श्योर करता है कि आप हर मोमेंट को इंजॉय करो टू द फुलेस्ट। सो दैट्स योर पर्सनस एनर्जी। लेट्स सी के और क्या है नेचर या फीचर हम उसके जान सकें अगर, तो लेट्स सी और क्या हम जान सकते हैं अबाउट दिस पर्सन। Subtle features, quite modest, mysterious, wise, counselor, innovative. So ये भी आपके पर्सन के नेचर हो सकता है, फीचर हमें नहीं दिखे इसमें, बट yes, with the emperor coming out, I really feel like a person who's definitely mature, definitely mature, mature in terms of ये बच्चों वाली हरकतें नहीं करेंगे, in terms of making tough life decisions. They are very sure कि उनको क्या करना है, ऐसा नहीं होगा कि stand नहीं ले रहे हैं या talk नहीं कर रहे हैं about certain things. This person will be ready to talk about it on your face. ऐसा person नहीं होगा जो कि भागेगा decisions लेने से या फिर ओपन कम्युनिकेशन करने से. सो अगर आप किसी ऐसे इंसान के साथ हो जो कि भागता है टू टॉक अबाउट द फीलिंग्स एंड एवरीथिंग, दिस पर्सन इज गोना ओन देम. इट्स नॉट समबडी जो कि भागे या फिर जैसे बच्चों की वाली हरकतें करना. जैसे अक्सर मतलब ऐसी सिचुएशंस होती हैं आजकल, बल्कि मुझे लगता है कि मोस्टली लड़कियां आर लाइक मोर लाइक लड़काज एंड लड़काज आर मोर लाइक लड़कियां, बिकॉज उनके जो वे ऑफ डीलिंग विद इमोशंस है, इट्स वेरी गर्ल्स आर मोर ओपन अबाउट दैम as compared to masculine's energies are like majority men जो हैं shy away करते हैं to express the feelings, and women are the one who are taking lead around it. So मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक ये person वैसा ही होगा जैसे a man or a woman should be. Like ये person चाहे masculine भी है तब भी, और अगर चाहे feminine भी है तब भी, ये बहुत ही ओपनली एक चीज़ को ओन करेगा कि यार दिस इज़ व्हाट आई वांट, दिस इज़ व्हाट आई फील. सो अगर आप स्पेशली वो लोग जो फेमिनिन हैं और मैस्कुलिन से डील कर रहे हैं, दिस पर्सन इज गोइंग टू बी द ट्रू एग्जांपल ऑफ मैस्कुलिन, टू बी ऑनेस्ट. क्योंकि ये पर्सन अपने फीलिंग्स के बारे में जैसे होता है ना कि आई डोंट नो आप शायद फैमिलीज़ में कुछ ऐसा होता है जो आप अगले को ट्रेन ही ऐसे करते हो कि लड़का जो है वो शाय अवे करता है टू एक्सप्रेस द फीलिंग्स पार्ट. मुझे लगता है कि दिस पर्सन, इवन दो दे हैव बीन थ्रू सम ट्रॉमा इन देयर लाइफ, ये पर्सन उसको ओन करेगा. और जैसे होता है ना कुछ लोगों के साथ अगर खुद के साथ कुछ बुरा होता है तो वो दूसरों के साथ भी बुरा करते हैं. दिस पर्सन इज़ नॉट लाइक दैट. इसके साथ अगर खुद के साथ कुछ बुरा हुआ है, दिस पर्सन इज गोना मेक श्योर कि और किसी के साथ नहीं हो. सो दिस पर्सन इज़ अ केयर टेकर. दिस पर्सन इज़ गोना बी समबडी हु इज़ गोना बी लविंग. बहुत ही लविंग एनर्जी है इस इंसान की, बहुत ही ज़्यादा एक एक ओन करना कनेक्शन को, उस तरह की एनर्जी है इस इंसान की. तो ये आपसे शाय अवे नहीं करेगा, ना ही आपको अपनी फैमिली से मिलाने से शाय अवे करेगा. सो दिस पर्सन इज गोना ओन द कनेक्शन एंड टेक थिंग्स फॉरवर्ड क्विकली. उस तरह का नेचर होगा इस इंसान का. लेट्स सी और क्या हम जान सकते हैं इस पर्सन के बारे में. लेट्स सी. हाँ, पे से कुछ लोग हो सकता है कि ये पर्सन जो है लॉ या जस्टिस को डील करने वाला हो सकता है कि इसके अपने लॉ फर्म हो सकता है कि लॉयर हो सकता है कि ये पर्सन इस तरह से किसी भी तरह की चीज़ से कनेक्टेड हो. एक और कार्ड देखते हैं इसी डेक से, एंड देन वी गोना टेक कार्ड्स फ्रॉम अदर डेक. बहुत ही होमली किस्म का पर्सन होगा ये. दिस पर्सन वुड लव हैविंग टाइम स्पेंट इन देयर होम. बहुत ज़्यादा शायद जैसे होता है ना कि टिपिकल outgoing अगर होगा भी तो with family and friends. Like this person is not somebody who's going to be like hanging out with the ignoring family is not going to be their thing. Like family is going to be the top priority for this person. So उस तरह का person होगा ये. मुझे लगता है इस इंसान के बहुत ज़्यादा लोग होंगे इसकी ज़िंदगी में जो कि चाहते होंगे कि इस तरह का पर्सन बन जाए या फिर ऐसी लाइफ हो उनकी भी. मुझे लगता है कि दिस पर्सन इज़ गोइंग टू बी सक्सेसफुल. ये पर्सन आपको अपनी लाइफ की जो डिफ़िकल्टीज़ हैं उसमें से निकलने के लिए आपको हेल्प भी करेगा. सो हो सकता है कि दिस पर्सन कुड बी अ फ्रेंड जो कि लेटर ऑन आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ बने. बट दिस पर्सन इज़ गोइंग टू बी समबडी हु इज़ गोइंग टू बी हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी में ऐसे लोग हों जो कि चाहते हो कि ये पर्सन उसका हो जाए. ये भी चांसेस हैं. बट मुझे लगता है कि ये पर्सन कुड एंटर इन योर लाइफ एज अ फ्रेंड फर्स्ट, और देन उसके साथ आपकी शादी हो जाए, या इस तरह की एनर्जी भी पॉसिबिलिटी है. बट
ये भी पॉसिबिलिटी है कि जब ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में आए तो एज अ प्रपोजल आए, क्योंकि मुझे यहाँ पे रिलेशनशिप वाली चीज़ नहीं दिख रही है. मुझे नहीं लग रहा कि इट्स गोना बी अ लव मैरिज, क्योंकि ये पर्सन इज़ नॉट समबडी हुज गोना गेट इनटू लव एंड मैरिजेस लाइक दैट, लाइक बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाली सिचुएशन नहीं है इस इंसान की. ये पर्सन या तो आपका फ्रेंड बन सकता है एंड देन दैट्स हाउ दे गोना गेट मैरिड टू यू, लेकिन कोई रिलेशनशिप वाली सिचुएशन नहीं होगी, कोई सेक्सुअल एक्टिविटी आप दोनों के दरमियान में नहीं होगी बिफोर यू गेट मैरिड टू दिस पर्सन. This person has a very different kind of values. This person is not going to be somebody who's going to be like, अगर उसको लग रहा है कि यू आर द परफेक्ट वन, तो वो सेक्स जो है वो पहले चूज़ नहीं करेगा. नॉट बिकॉज लाइक के ये बुरी चीज़ है, या दिस पर्सन इज़ नॉट गोना बी जजमेंटल टूवर्ड्स दैट, बट एट द सेम टाइम इसके अपना बिलीफ है कि इफ़ आई लव अ पर्सन आई नीड टू मेक श्योर दैट दिस पर्सन इज़ माइंड. सो वो एटीट्यूड, वो बिहेवियर, वो मैच्योरिटी है इस इंसान के अंदर. सो दिस पर्सन इज़ गोना बी लाइक ईदर अ फ्रेंड, या फिर एक नया पर्सन आपकी ज़िंदगी में आएगा एज अ प्रपोजल जिससे आपकी शादी होगी. सो दिस पर्सन इज़ नॉट समबडी हु इज़ गोना बी हैविंग सेक्शुअल रिलेशनशिप विद यू. ये माइंड में रखो आप. So let's see some charms now. Let's see the charms. क्या ऐड करते हैं आपकी इस रीडिंग के बारे में, क्या अल्फ़ाबेट और क्या फर्दर हमें इंफॉर्मेशन मिल सकती है इस इंसान के बारे में. So alphabets में we have okay, T, Y, N, G. Wow, सारे alphabets भाग रहे हैं मुझसे. V, and what is this? It's a G, I think. No, it's a C, K, A, F, V, or then we do have this. Okay. So ये नेम इनिशियल आपके पर्सन के या आपके हो सकते हैं, और उसके अलावा हमारे पास है बटन विच इज़ सिग्निफायर दैट आपका कनेक्शन बहुत ज़्यादा वेल बॉन्डेड रहेगा इस इंसान के साथ, और मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई इश्यूज़ होंगे. बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन रहेगा. अगर आप हनी भी देख रहे हो रिसेंट टाइम्स में किसी भी तरह से, चाहे वो सोशल मीडिया पे स्क्रॉल करते हुए या रियल लाइफ में, दैट्स अ साइन कि अबंडेंस इज़ कमिंग फॉर यू. फाइनेंशियल अबंडेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी इस इंसान के साथ. आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल अबंडेंस आने वाली है इस इंसान के साथ. दिस पर्सन कैन बी समबडी हु इज़ लकी फॉर यू, या ये भी पॉसिबिलिटी है कि जब आप दोनों एक दूसरे के साथ आओ तो दोनों के लिए एक दूसरे के लिए आप दोनों लकी हो जाओ, और फाइनेंशियल अबंडेंस जो है वो उसके बाद बहुत ज़्यादा होगी. आप लोगों में से मेजॉरिटी लोगों की लाइफ बहुत पॉजिटिवली चेंज होगी शादी के बाद इस इंसान के साथ. और ये पर्सन नो मैटर आप कुछ भी कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में, किसी भी शिट से डील कर रहे हो, ये पर्सन स्टिल इज़ गोना वॉक इनटू योर लाइफ. और मुझे लगता है कि इस इंसान को हासिल करने के लिए या पाने के लिए या इससे शादी करने के लिए आपको कोई पापड़ बेलने नहीं पड़ेंगे. यू वुड नॉट हैव टू पुट अ सिंगल एफर्ट. ये क्विक वर्क करेगा कनेक्शन. इसमें आपको एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं होगी. आप में से मेजॉरिटी लोग इस इंसान के साथ जैसे शायद आपकी रातें राइट नाउ पॉजिटिव नहीं होंगी. शायद आपकी रातें राइट नाउ आप फील करते होगे कि आई विश आई हैड दिस, आई विश आई हैड दिस, आई विश माई पर्सन वॉज लाइक दिस. ये पर्सन आपकी रातों को पीसफुल बनाएगा कि आप रात को सुकून से सोगे, सुकून से उठोगे विद दैट फीलिंग कि ये पर्सन इज़ द बेस्ट मैन और द बेस्ट वुमन दैट यू कुड आस्क फॉर. सो ये पर्सन आपकी रातों में जो सुकून है, जो मिसिंग है कुछ लोगों के लिए, मुझे लगता है कि वो सुकून इस इंसान के आने से आपकी ज़िंदगी में आएगा. दिस पर्सन इज़ गोइंग टू मेक श्योर कि यू आर ऑलवेज टेकन केयर ऑफ. आप में से कुछ लोगों के लिए पर्सन जो है हो सकता है इसको ट्रैवल का बहुत ज़्यादा शौक़ हो. ऐसी जगह पे ट्रैवल करना जहाँ पे ये अपने आप को रिलैक्स करने के लिए करता हो ट्रैवल, एज इन के जैसे आप लोगों का ख्याल रखते हो, आप थक जाते हो, एंड देन यू वांट सम टाइम ऑफ फ्रॉम ऑल एंड एवरीथिंग, एंड देन यू गो आउट. तो उस तरह की चीज़ हो सकती है इस इंसान की. दिस पर्सन इज़ अ प्रोवाइडर, लाइक रियल प्रोवाइडर. और व्हेन दिस पर्सन लव्स, दे इसको श्योर होगा कि दिस इज़ व्हाट आई वांट. ये पर्सन अपने फीलिंग्स को लेकर प्रोटेक्टिव होगा, लेकिन नॉट इन अ वे कि अगले को डिग्रेड करे. प्रोटेक्टिव होगा इस तरह से कि इसको पता है कि मुझे राइट पर्सन को प्यार करना है और उससे शादी करनी है. दिस पर्सन इज़ गोना बी लाइक समबडी हु इज़ गोना बी लाइक अ वन वुमन मैन और वन मैन वुमन और समथिंग लाइक दैट. तो उस तरह की एनर्जी होगी इस इंसान की. ये पर्सन once committed will be committed for the rest of his life. So that's what is coming up for you in your love life with this person. ऐसे इंसान से आपकी शादी होने वाली है. And with this card, I really feel like once this person is yours, this person will be fully into you. As in कि passion होगा, excitement होगी, love होगा, sex होगा, whatever you ask for will be given, but in a very beautiful way, not in a toxic way at all. So ये रीडिंग आप लोगों की अगर आपको हेल्प किया हो, गाइड किया हो, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करो, एंड डू क्लेम दिस एनर्जी
बिकॉज आई रियली फील लाइक फॉर मेजॉरिटी ऑफ यू डिज़र्व अ पर्सन लाइक दिस जो कि रिलेशनशिप को ओन करे और चीज़ों को आगे पॉजिटिवली लेकर जाए. सो या दैट्स प्रीटी मच इट कमिंग अप फॉर यू. अगर आपको हेल्प किया हो, गाइड किया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करो. चले टू द नेक्स्ट रीडिंग आप लोगों के लिए. टेक केयर, बाय.